हाय फ्रेंड, आपको प्रमोद के टेक्निकल में आपका स्वागत है। चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। फायर अलार्म कंट्रोल के बारे में आपको बताया गया है। ये कैसे काम करता है, कैसे कैसे इसका वायरिंग होता है और क्या कनेक्शन होता है इसका, इसके बारे में आप सीखेंगे और जानेंगे। और इसके इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल से दिया गया है डायग्राम। इसको आप देख के स्क्रीनशॉट देकर इसको आप समझ सकते हो अच्छी तरह से। और इसका बड़ा वीडियो बनाने के लिए अभी वक्त कम है और मैं बाद में इसका वीडियो बनाऊंगा पूरा पूरा फायर अलार्म के कंट्रोल के बारे में सब अच्छी तरह से सिखाऊंगा आपको।